दोस्तों, देखते हैं कि इन तीनों में से किसका ट्रैक्टर गुरुवीर के बहादुर घोड़े को टोचन में हरा पाएगा। नंबर 1 पर जोनी देशवाल का ट्रैक्टर। नंबर 2 पर सोनू मलिक का ट्रैक्टर। नंबर 3 पर निशु देशवाल का ट्रैक्टर। ये ट्रैक्टर देखने से पहले अगर आप निशु भाई के सच्चे फैन हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो।